हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल hookvsfish। आज हम लोग आए हैं फ़िशिंग के लिए पिंपरी सांडस में। बहुत अच्छा यहाँ का खेल और आज का शिकार जो है बहुत अच्छा हुआ है। कानूशी जो ब्लैक रोहू लोग बोलते हैं जिसे, वो लगी है। बड़े बड़े चिल्ला भी लगे हुए, तेलापिया जिसे कहते हैं। तो बहुत अच्छा शिकार हुआ है फ्लोर बेड पे, आटे पे। तो आप लोगों को भी कभी मौका मिले तो यहाँ पे आना। और जो वीडियो मैं अभी डालने वाला तो उसमें देखना जो मछली लगी है किस तरह से लगी है। और वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। थैंक यू।